नमस्कार दोस्तों। आयुर्वेदिक नुस्खे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे खांसी की दवा के बारे में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कासदमन के बारे में, जो खांसी के लिए बहुत ही लाभदायक औषधि है। दोस्तों कासदमन एक ऐसी औषधि है जिससे पीने से जो अंदर रेशा जमा होता है, बलगम जमी होती है, यह उसको जड़ से उखाड़ देती है और खांसी से राहत मिलती है। दोस्तों उसका नाम कासदमन है। ये देखें दोस्तों, कासदमन, इसे खांसी का शरबत भी कहा जाता है। मैं आपको खोल करके भी बता देता हूँ। ये देखें दोस्तों, कासदमन। दोस्तों इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। कासदमन पीने से आपके शरीर में जमी बलगम और खांसी को जड़ से निकाल कर आपको राहत प्रदान करती है। जो व्यक्ति इनहेलर का इस्तेमाल करते हैं वो इसको पीने के बाद इनहेलर लेना छोड़ देते हैं। दोस्तों ये सस्ती दवा है, कोई ज़्यादा इसका प्राइस भी नहीं है। इसका प्राइस मात्र 48 रुपये, 48 रुपये है। दोस्तों इसको पीने का तरीका, आपको दो दो चम्मच गर्म पानी में मिलाकर सुबह और शाम गर्म पानी में मिलाकर इसको पीना है। और खाने में खटियाई ठंडी चीज़ों जैसे ठंडा पानी और बाजार की चटनी वगैरह इसका परहेज करना है। दोस्तों ये एक शीशी पीने के बाद ही आपको खांसी से काफ़ी राहत प्रदान मिलती है। इसका सेवन ज़रूर करें। यदि आप यह हमसे मंगवाना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे रखा है, उसमें फ़ोन कर कर आप ये दवा हमसे भी मंगवा सकते हैं। दोस्तों मेरे आने वाली वीडियो के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को शेयर लाजमी करें। धन्यवाद।